हेलो गाइस यार, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में गाइस हमारे पास में है अपनी प्यारी सी फटैया। टीवीएस आप जो भी बोल सकते हैं, बहुत लोग गाइस इसे फटफटैया नाम से जानते हैं। तो आज हम अपनी इस प्यारी टीवीएस के साथ गाइस, ये है हमारा अपना केन, इसे हम बनाने वाले हैं केटीएम। जी हाँ गाइस, हम इस चीज़ को गाइस काफ़ी सिंपल तरीके से जुगाड़ से बनाने वाले हैं। इंडिया गाइस जुगाड़ की मदद से टॉप 1 पे चलता है, तो हम भी यहाँ पे देसी जुगाड़ से बनाने वाले हैं एक फटफटैया को केटीएम। इसलिए साउंड सुन के गाइस क्या कमाल धमाल की साउंड है। तो चलिए फटाफट से आपको इसे बना के दिखाते हैं। तो सबसे पहले भाई साहब निकालना है मुझे टेप। मैं ले लेता हूँ टेप, और इस चीज़ को गाइस सबसे पहले मुझे फिक्स करना है भाई साहब यहाँ पे। तो इस चीज़ को सबसे पहले हम यहाँ फिक्स करेंगे। हम थोड़ा दिखाइएगा। सबसे पहले गाइस टेपिंग कर देते हैं भाई साहब, इसको यहाँ पे टेपिंग कर देते हैं। भाई हल्का चाहिए है, ये भाई साहब उड़ के भाग जा रहा है कहीं ना कहीं। तो सबसे पहले हम लेते हैं गाइस ये टेप। दिखाओ यहाँ पे, इधर से ऊपर से आगे दिखाओ। ये गाइस एक बियर बॉटल है। हम लोग तो गाइस ये सब पीते वीते नहीं, ये सब फालतू चीज़ें भाई साहब, बस अब एक्सपेरिमेंट के लिए गाइस इस काम में हम लोग ले ही लेते हैं, मिल जाता है। तो भाई साहब ये एक्सपेरिमेंट के लिए अपना ये रेडी हो चुका है ये बॉटल। अभी इसको हम यहाँ पे फिक्स करते हैं बाइक की गाइस साइलेंसर में। साइलेंसर में गाइस फिक्स करने के लिए हम इसे कहीं पे भी गाइस कुछ इस प्रकार से जुगाड़ की मदद से फंसा देते हैं, और इसमें हम गाइस टेपिंग कर देंगे। फंसाने के बाद गाइस इससे हम टेपिंग कर देंगे अच्छे से। तो चलिए इसका टेपिंग ही कर देते हैं। सब्सक्राइब नाउ, एंड आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए चैनल को। वीडियो पसंद है चैनल को लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है फटाफट से। तो अपना ये जुगाड़ भाई साहब रेडी है। तो चलिए आपको एक बार फटाफट से हम इसे भाई साहब ऑन भी करके दिखा देते हैं कि किस प्रकार से भाई साहब काम वाम करता है। चाबी भाई साहब लगी हुई है बाइक में, चाबी नहीं लगी हुई है। तो भाई साहब अब ऑन करते हैं। भाई साहब आवाज़ सुनो, आवाज़। भाई साहब पास से दिखाओ, पास से आवाज़ सुनो। भाई साहब क्या कमाल की आवाज़ आ रही है। भाई साहब क्या कमाल की मजा है। वाह भाई क्या आवाज़ आ रही है। भाई साहब अभी इसीलिए चलते हैं हम रोड पे और देखते हैं गाइस इसकी रोड की टेस्टिंग कैसी होती है। फटाफट से रोड पे इसीलिए चलते हैं, और भाई साहब घुमा विमा के देखते हैं कि कैसा वहाँ पे देखने में गाइस नज़ारा इसका होता है वहाँ पे रोड के पास। तो गाइस सब कुछ यहाँ पे सिंपल में रेडी हो चुका है। काफ़ी कमाल का है, धमाल का यहाँ पे काम कर रहा है। चलिए फटाफट से चलते हैं रोड पे, फिर आपको दिखाते हैं। हम अपनी बाइक को यहाँ पे ट्राई करने वाले हैं। तो गाइस मेरे भाई चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, और कमेंट कर दीजिए कमेंट बॉक्स में। भाई साहब ये हमारा जैसे आपको जुगाड़ देसी कैसा लगा, यूट्यूब का सिस्टम आपको कैसा लगा। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को हमारे लाइक करके सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और तब तक के लिए हम भाई साहब आपको मिलते हैं एक नए वीडियो के लिए। तब तक के लिए प्रिंस भाई जय हिंद, जय भारत।